السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حضرات گرامی, حاضرین مجلس, اللہ رب العالمین کے لیے تمام تعریف ہے. تمام قسم کی عظمت, کبریائی اور بڑائی اسی وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام لوگوں کو وجود بخشا, ہم تمام لوگوں کو مسلمان بنایا, ہم تمام لوگوں پر اپنی بے شمار نعمتیں کار فرما فرمائی, ہم تمام لوگوں کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا بنایا, اور رحمت برکت نازل ہو, بیش بہا درود و سلام کے نذرانے نازل ہوں اس مقدس ہستی پر, اس رہبر حقیقی پر جو پوری دنیا کے لیے رشد و ہدایت کے پیکر بن کر آئیں, جنہوں نے پوری دنیا کو ایک ایسی تعلیم دی جس تعلیم کی حقیقی معنی میں پورے انسانوں کو ضرورت تھی, جن کی تعلیمات پر چل کر ایک انسان اپنی دنیا اور آخرت ساری کی ساری چیزوں کو سنوار سکتا ہے. یہ بھٹکتی ہوئی انسانیت جو مختلف طریقے سے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہی ہے اور نئے نئے قوانین بنائے جا رہے ہیں, نئی نئی تجاویز پیش کی جا رہی ہے, لیکن اس کے باوجود بڑے سے بڑا حکمراں, بڑے سے بڑے قانون اور بڑی سے بڑی تجویز بھی فیل ہو جا رہی ہے. اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سبب یہی ہے کہ لوگوں نے اپنے انسان ہونے کی نزاکت کو نہیں سمجھا اور یہ نہیں سمجھا کہ ہماری اصل دوا کہاں ہے, اور انسانیت کو جس چیز کے علاج کی ضرورت ہے ان کا علاج کہاں پر ہے ان کو اس بارے میں علم نہیں ہے, اور جہاں علاج موجود ہے, جہاں شفا پائی جا رہی ہے, اس کو لوگ شفا تو دور کی بات ہے اپنے لیے بیماری سمجھ رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ بڑی بڑی چیزیں بھی فیل ہو جا رہی ہیں دنیا کے اندر. بہرحال ہم تمام لوگوں کے لیے بڑے فخر کی بات ہے اور بہت ہی بہترین مقام ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو وہ نبی عطا فرمایا ہے, اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو وہ رسول عطا فرمایا ہے جو نہ صرف یہ کہ نبی تھا, نہ صرف یہ کہ رسول تھا, نہ صرف یہ کہ ایک داعی تھا, بلکہ حقیقی معنی میں ہماری زندگی کے اندر پیدا ہونے والے ہر ہر مسائل اور ہر ہر عہدے کا علاج تھا. اللہ رب العالمین ایسے نبی پر, ایسے رسول پر اور ایسے رہبر حقیقی پر, رہبر کامل پر جب تک یہ دنیا زمین و آسمان قائم ہے تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت اور برکت نازل فرمائے, اور جب تک یہ زمین و آسمان قائم رہے تب تک اللہ تبارک و تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات کو, ان کے نام کو ایسے ہی بلند کرتا رہے, ان کی محبت لوگوں کے دلوں کے اندر بساتا رہے. اللہم صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, اما بعد. میرا کوئی خاص موضوع نہیں رہے گا, انشاءاللہ کچھ باتیں جو اہم ہیں اس تعلق سے کی جائیں گی, ایک طریقے سے دو چار چیزیں اس میں آئیں گی. اہم چیز جو ہے جس کے لیے ہم آج آپ کے سامنے پیش ہوئے ہیں
और जो मौजू मेरे जहन में इस वक्त चल रहा है वो मौजू है अल्लाह रब्बुल आलमीन का अदब, अल्लाह तबारक व तआला का अदब। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा खालिक है, अल्लाह तबारक व तआला हमारा मालिक है, हमारा कारसाज है, हमारा मौला है, हमारा वली है, और सबसे बढ़ कर के ये है कि वो हमारा माबूद है। हमने माबूद को पहचाने, अपने माबूद को कमा हक्कहू उसकी इज्जत अता फरमाएं, और जिस लायक हमारा माबूद है, जिस लायक हमारा रब है, उस लायक हम उसको समझें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद ये शिकवा कुरान के अंदर एक जगह पर किया है, इसको शिकवा ही कहा जा सकता है। क्या शिकवा किया? वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, कि तुम लोगों ने अल्लाह तबारक व ताला की कद्र नहीं की जैसी उसकी कद्र करनी चाहिए। जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन को तुम्हें समझना चाहिए, जो मकाम जो मर्तबा उसको अता करना चाहिए, तुम लोगों ने वो मकाम मर्तबा नहीं दिया। ये मैंने कहा शिकवा है, और ये शिकवा ही है, इसको क्या कहेंगे आप? इस जुमले को शिकवा ही कहा जा सकता है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से तमाम इंसानों को ख़िताब करते हुए कहा जा रहा है, बिलखसूस इसके मुखातब मुसलमान हैं, बिलखसूस उमूमी तौर पर तमाम इंसान इसके अंदर शामिल हैं, लेकिन खसूसी तौर पर मुसलमानों से ख़िताब करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ये बात कह रहा है कि वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, कि लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की कद्र वैसी नहीं की जैसी लोगों को अल्लाह तबारक व ताला की कद्र करनी चाहिए, जैसा उसका एहतराम करना चाहिए, जैसे उसको मकाम देना चाहिए। एक बाप और एक औलाद की मिसाल आप देखिए, अगर औलाद अपने बाप की कद्र ना करे, अगर औलाद अपने बाप को वो मकाम ना दे जिसका लायक है, वो जिस मकाम और मर्तबे के लायक एक बाप होता है, तो जाहिर सी बात है उस बाप के अंदर जहनी तौर पर ये बात पैदा होती है कि वो शिकायत करना शुरू कर देता है, और वो कहता है कि मेरा बेटा किसी लायक का नहीं है, मेरा बेटा किसी लायक का नहीं है, मेरा बेटा मुझे समझता नहीं कि मैं उसका बाप हूँ, जबकि वो बेशुमार नेमतें उसके ऊपर नाजिल कर चुका है, कर चुका है। कैसे? उसको पाला पोसा। आप समझ लीजिए कि 15-16 साल तक की उम्र तक हमारे माशरे के अंदर, यानी हिंदुस्तान में जहाँ हम रहते हैं उस माशरे में, अगर आप देखें, हम तो 15-16 साल कम बोल रहे हैं शादी तक, और दूसरे ममालिक का मामला कभी कभी दूसरा हो सकता है, लेकिन हमारे हिंदुस्तान के अंदर शादी तक माँ बाप अपनी औलाद को पालते हैं, पोसते हैं, एक एक चीज़ का ख्याल रखते हैं, एक एक चीज़ का ख्याल रखते हैं, उसकी तालीम से लेकर के, तरबियत से लेकर के, और इसी तरीके से उसके खाने पीने से लेकर के, और इसी तरीके से और चार कदम आगे बढ़िए तो शादी तक का इंतज़ाम, जो कि मर्द को खुद करना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ 80% 90% घर ऐसे हैं जो अपने बेटे की शादी भी करके दे देते हैं, उसके अंदर खर्च होने वाले जो मालो मता है वो भी माँ बाप खर्च करके देते हैं, बहुत कम हैं जो अपने पैर पर खड़े होकर के अपने रुपए पैसे से अपनी शादी करते हैं, वरना अक्सर व बेशर आप घर ऐसा देखेंगे जहाँ माँ बाप ही पूरा पैसा खर्च करके अपनी औलाद की शादी तक कराते हैं। इतना लंबी मुद्दत आप देखिए, इतनी लंबी मुद्दत तक एक माँ बाप अपने औलाद का औलाद की देख रेख करता है, इतनी लंबी मुद्दत तक, और उसके बाद जब औलाद उसकी बात को ना माने, उसकी नाफरमानी करे, तो जाहिर सी बात है एक शिकवा पैदा होगा, एक शिकायत पैदा होगी, वो सबसे कहेगा इस बात को। अगर ये 20 साल तक माँ बाप ना संभालें तो आप यकीन जानिए कि सड़क पर कूड़ा बिनने के लायक भी हम ना रहें, अगर माँ बाप हमें ना संभालें। ये तो उनके संभालने की बरकत है, ये जो कदम कदम पर हमारा हाथ पकड़ते हैं ये लोग, भले हम उनकी अहमियत को ना समझें और दुनिया के वसवसे में आ करके हम उनकी अहमियत को ना दें, वो अलग बात है, लेकिन जब आप हकीकी माना में माँ बाप की कद्र को समझेंगे तो आपके आंखों में आंसू आना लाजमी है। कैसे कैसे उन्होंने पाला है, पोसा है, क्या क्या किया है, पैसा रहा है तो भी उन्होंने आपको खुश रखा है, नहीं पैसा माल दौलत रही है तब भी उन्होंने आपको खुश रखने की कोशिश की है, लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद औलाद का रवैया अक्सर अच्छा नहीं रहा है माँ बाप के तई, अक्सर बहुत कम देखा जाता है कि बहुत ज़बरदस्त फरमाबरदार औलाद होती है, वरना अक्सर व बेशतर कुछ ना कुछ शिकायतें रहती हैं लाजमी और वाजिबी तौर पर और हकीकी तौर पर। ये नहीं कि माँ बाप ऐसे ही उन सटिया गए हैं और उल्टा सीधा बोल रहे हैं, ऐसा नहीं, हकीकत में औलाद ऐसा काम करती है, लेकिन उसको क्या चाहिए? अदब चाहिए, एक माँ बाप को अदब चाहिए। आप अपने खालिक के बारे में सोचिए, अपने मालिक के बारे में सोचिए जिसने आपको पैदा किया, जिसने आपको ये दुनिया दी। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता पेट के अंदर हमें मार देता, अगर अल्लाह तबारक व ताला चाहता पेट से निकालने के बाद हमारे माँ बाप को हमसे छीन लेता,
अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहता तो आज हमारा भी हश्र वैसे ही होता जिस तरीके से रोहिंग्या के अंदर मुसलमान परेशान है, ना उनको छत नसीब हो रही है, ना उनको ढंग का खाना नसीब हो रहा है। वैसी भी हालत अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ कर सकता था, वैसी भी हालत अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी कर सकता था जैसे कि बाढ़ और सैलाब के अंदर लोग परेशान हो जाते हैं। दुनिया भर की और ज़िंदगी भर की गाढ़ी कमाई से जो अपना घर और मकान बनाता है, मकान और घर बनाने के बाद एक लम्हे के अंदर सैलाब आता है और उसके पूरी पूरी माल दौलत को, उसकी दुनिया भर की कमाई को, जो गाढ़ी कमाई थी उसको नेस्त नाबूद करके चला जाता है। वहाँ भी अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे साथ बुरा कर सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हर हर वक्त में संभालने की कोशिश की। आखिर कौन सी ऐसी वजह बनी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ तक कह दिया कि वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, कि तुम लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला की कदर नहीं की जैसी उसकी कदर करनी चाहिए थी। मा लकुम ला तर्जून लिल्लाहि वकारा, नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों से कहा था, तुम्हें क्या हो गया है, तुम्हें क्यों ऐसा कर रहे हो, कौन सी ऐसी तुम्हें परेशानी आ गई है कि ला तर्जून लिल्लाहि वकारा, कि तुम अल्लाह तबारक व तआला के साथ वक़ार से पेश नहीं आते। वक़ार इज़्ज़त के साथ, अदब के साथ, एहतराम के साथ, जो वो चाहता है, जैसा तकाज़ा है उसके साथ पेश होने का, वैसे तकाज़े के मुताबिक क्यों नहीं पेश होते। मा लकुम, मा लकुम अरबी का एक लफ्ज़ है, एक जुमला है। मा लकुम का मतलब होता है तुम्हें क्या हो गया है, आखिर ऐसा क्यों कर रहे हो। मा लकुम ला तर्जुन लिल्लाहि वक़ारा वक़द खलक़कुम अतवारा, और अल्लाह का एहसान देखना है तो देखो, तुम्हें मुख्तलिफ मराहिल से तुमको पैदा किया, कई मरहले से। आज मसलन अगर मेरी उम्र 30 साल है तो 30 साल के पहले मेरा वजूद तक इस दुनिया के अंदर नहीं था, मुझे कोई जानता तक नहीं था, मेरे माँ बाप भी नहीं जानते थे। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक नुतफे के ज़रिए से, मनी के चंद कतरात के ज़रिए से, रहम मादर में मुझे ठहराया। ठहराने के बाद एक मुझे गोश्त पोश्त की शक्ल दी, सूरत बनाई, चेहरा बनाया, उसके बाद एक जान दी। जान देने के बाद इस लायक बनाया कि मैं अपनी माँ के पेट से निकला। निकलने के बाद धीरे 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 आज मैं इस मरहले तक पहुँचा हुआ हूँ। कितना मरहला हमने तय किया है इस दुनिया के अंदर, ये तमाम मराहिल किसने पार कराएं, इन मराहिल को किसने गुजारा, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता मुझे 10 साल में इस दुनिया से उठा देता, अल्लाह तबारक व तआला चाहता कुछ भी कर सकता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुनने के लायक हूँ, मैं देखने के लायक हूँ, मैं बोलने के लायक हूँ, मैं चलने के लायक हूँ, अल्लाह की इबादत करने के लायक हूँ, सब कुछ अगर आज मैं करने के लायक हूँ तो क्यों, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से और उसकी नेमत से, उसके एहसान और उसके करम से आज मैं इस लायक हूँ या आप तमाम लोग इस लायक हैं। वक़द खलक़कुम अतवारा अलम तरौ कैफ़ खलक़ल्लाहु सब्अ समावातिन तिबाक़, देखो ज़रा आसमान को, कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक 7 आसमान को बना दिए, और ऐसा आसमान बनाया, रफ़अ समा बिग़ैर आमदिन तरौनहा, तुम देख रहे हो अपनी आँख से। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान को कैसा बनाया है, बगैर किसी सुतून के, बगैर किसी खंबे के, ये भी घर बना हुआ है, एक छत इन्होंने डाली है, देख लो कितना सहारा है, चारों तरफ सहारा ही सहारा है, एक छत नहीं बना सकते 10x10 की। और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान को देखिए, इतनी बड़ी दुनिया है, इतना बड़ा आसमान उसने बनाया, और एक भी खंबा कहीं नज़र आता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मुल्क के अंदर बाकायदा इसको चैलेंज के तौर पर पेश किया है, चैलेंज के तौर पर पेश किया है कि ज़रा देखो, फ़र्जी अल बसर करतैन यनकलिब इलैक अल बसर खासी औ हुवा हसीर, बार बार अपनी निगाह को उठाओ और देखो, ज़र्रा बराबर भी कोई तुम्हें शिगाफ नज़र आता है इस आसमान के अंदर, तुम्हारी निगाह बिल्कुल थक करके वापस आ जाएगी तुम्हारे पास, लेकिन तुम एक भी नक्श नहीं निकाल सकते आसमान के अंदर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बनाया है, अलम तरौ कैफ़ खलक़ल्लाहु सब्अ समावातिन तिबाक़ा वजअलल क़मरा फ़ीहिन्न नूरा, चाँद को देखो कैसा उसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है नूर भर दिया, कैसा उसके अंदर रोशनी भर दी। वजअलश शम्स सिराजा, और सूरज को देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे उसको रोशन कर दिया। क़मरम मुनीरा कहा इसलिए क्योंकि इस चाँद की अपनी रोशनी नहीं होती, ये भी यहाँ साइंटिफिक तौर पे देखा जा सकता है, जो बात साइंस वाले कहते हैं कि चाँद की अपनी रोशनी नहीं होती, वो यहाँ इशारा मिलता है। मुनीर का मतलब होता है अपनी रोशनी से नहीं जलने वाला, सिराज का मतलब होता है अपनी रोशनी से जलने वाला, जो अपनी रोशनी से जलता है उसको सिराज बोलते हैं, इसीलिए सूरज को सिराज कहा गया, और कमर को मुनीर कहा गया क्योंकि मुनीर का मतलब होता है दूसरे के सपोर्ट से जलने वाला, दूसरे के सपोर्ट से रोशनी देने वाला। पूरी दुनिया जानती है कि चाँद जो है अपने खुद से नहीं जलता, बल्कि सूरज की रोशनी उसे मिलती है और उसी से वो जलता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर एक साइंटिफिक रीज़न भी बताया, उसको बहरहाल छोड़ दीजिए, हम यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के अदब एहतराम के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसी पर हम वापस आते हैं। तो आप देखिए सूरज को, चाँद को देखिए, कितनी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें आयतें दी हैं, कितनी निशानियाँ दी हैं, जो निशानी हम अपनी आँखों से देख रहे हैं।
وَكَأَيِّ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا، کتنی زمین اور آسمان کے اندر آیتیں ہیں، کتنی زمین و آسمان کے اندر اللہ رب العالمین نے نشانیاں چھوڑ دی ہیں، یمرون علیہ گزر جاتے ہیں وہاں سے، وہم عنہا موردون، اور اتنا سا بھی سبق حاصل نہیں کرتے وہاں سے، اعراض کر کے نکل جاتے ہیں۔ وہ کیرلا جو دنیا کے اندر امن و سکون کا گہوارہ مانا جاتا تھا، مال دولت وہاں آسمان سے برستا ہے ایسا مانا جاتا تھا، جس کو لوگ جو ہے دنیا یعنی ہندوستان کے اندر خاص طور سے سب سے زیادہ ڈیولپ اسٹیٹ مانتے تھے، اللہ رب العالمین کا ایک حکم آیا سب تہس نہس برباد ہو گیا۔ کسی نے سوچا تھا کیرلا کے اوپر اتنی بڑی آفت آئے گی کہ وہ اتنے ایک ایک پیسے پیسے کا محتاج ہو جائے گا، جو پورے ہندوستان کو کھلا رہا ہے، جو پورے ہندوستان کو نوکریاں دے رہا ہے اچھی سیلری پر، جو پورے ہندوستان کو جو ہے اتنا، پوری دنیا میں کیرلا کا نام ہے، کیرلا چھوٹا موٹا اسٹیٹ نہیں ہے، وہ ہمارے نزدیک اتنا چھوٹا سا ہے، لیکن اس کا جو مقام مرتبہ ہے پوری دنیا میں آپ گھومیے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا، کیرلا بہت بہترین اسٹیٹ مانا جاتا ہے۔ ہندوستان کے اندر سب سے زیادہ پیسے والی آبادی وہاں رہتی ہے، سب سے زیادہ پڑھی لکھی آبادی وہاں پر رہتی ہے، سب سے زیادہ امن و سکون کا گہوارہ کیرلا مانا ہے، کبھی کوئی دنگا فساد وہاں نہیں ہوتا، کبھی کسی کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں ہوتی، کسی کی موب لنچنگ وہاں نہیں ہوتی، کبھی آپ سننے میں نہیں آئیں گے وہاں پر، بلکہ ایسا بھی ہے کہ جو فرقہ پرست طاقتیں ہیں ان کو منہ توڑ جواب ملا ہے، ایسا وہ اسٹیٹ ہے۔ لیکن کس نے سوچا تھا اتنا بڑا سیلاب آئے گا کہ وہ سیلاب 100-200 سال کے ریکارڈ کو توڑ دے گا، اور وہاں کے لوگ پیسے پیسے کے محتاج ہو جائیں گے، کروڑوں اربوں روپیہ کمانے والے لوگ جا کر کے ریفیوجی بن جائیں گے، کیسے کس کو پتا تھا؟ یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتیں ہیں، اس سے اللہ رب العالمین کو پہچانا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت اس سے حاصل ہوتی ہے، اس سے سمجھا جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا یہاں پر کہ وَكَأَيِّ مِنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کتنی آیتیں ہیں زمین و آسمان کے اندر جس سے یہ لوگ گزر جاتے ہیں، وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، سیکھنا چاہیے لیکن وہ اعراض کر کے وہاں سے نکل جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین یہ تمام چیزیں ہمیں سکھانے کے لیے بھیجتا ہے، یہ زلزلوں کا آنا اور اسی طریقے سے سیلاب کا آنا اور اسی طریقے سے مختلف پریشانیاں آنا، اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین ہمیں ہماری حقیقت کو یاد دلاتا ہے، اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین یہ بتاتا ہے کہ تم ہو، ہم ہیں، تم خدا نہیں ہو گئے، تم چاہے کتنے ہی بڑے مقام کو پہنچ جاؤ تم ہی رہو گے، تم انسان ہو، تم انسان ہی رہو گے، معبود ہم ہیں، ہم ہی معبود رہیں گے، تمہارا کتنا بھی مقام مرتبہ بن جائے، تم پوری دنیا کے مالک بن جاؤ، پوری دنیا کے اندر تمہاری حکومت آ جائے، لیکن تم ہی رہو گے۔ ایک لمحہ آئے گا ایسا کہ جس میں سب کچھ تہس نہس کر دیں گے، دنیا کی کوئی بھی طاقت کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے۔ اللہ رب العالمین کا یہ ادب ہے، اس کا یہ احترام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو سمجھنا، یہ اللہ رب العالمین کو سب سے بڑا ادب کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ ایک انسان اگر توحید کو نہیں سمجھتا، وہ کبھی بھی اللہ رب العالمین کا ادب نہیں کر سکتا، وہ لاکھ اللہ رب العالمین کو ماننے کا دعویٰ کرے، چاہے وہ غیر قوم کے لوگ ہوں، غیر مسلمین ہوں، یا مسلمان قوم کے لوگ ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، جس انسان کے اندر ایسا مادہ ہو کہ وہ اللہ رب العالمین کے علاوہ دوسروں کے لیے سجدہ کرے، وہ اللہ کا ادب کیسے کر سکتا ہے؟ کس جگہ پر لکھا ہوا ہے قرآن اور حدیث کے اندر کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے سجدہ کیا جائے؟ کہیں کوئی آیت ایسی ملتی ہے، ہلکی سی بھی آیت کہیں، اس کا میں کہتا ہوں صریح آیت چھوڑ دیجئے، کیا کوئی ایسی آیت ہے جس کو آپ توڑ مروڑ کر کے ایسا ثابت کر دیں کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے لیے سجدہ کرنا جائز ہے اس امت مسلمہ کے اندر؟ کیا ایسا کچھ ثابت کیا جا سکتا ہے امت مسلمہ کے اندر؟ پہلے کے وقت میں کچھ چیزیں تھیں، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، ابھی اس امت مسلمہ، امت محمدیہ کی میں بات کر رہا ہوں، اس کے اندر کوئی ثبوت مل سکتا ہے؟ کیا کسی حدیث کے اندر ایسا کوئی ثبوت مل سکتا ہے؟ ایک مسلمان کس طریقے سے یہ گوارا کر لیتا ہے کہ وہ جاتا ہے غیر اللہ کے آگے سجدہ کرتا ہے، وہاں سے مانگتا ہے اور ڈائریکٹ اس سے مانگتا ہے؟ وسیلہ وہ کنارے کر دو، وہ تو الگ موضوع ہے، وسیلہ تو کچھ لوگ لگاتے ہیں، لیکن مسلمانوں کی ایک اکثریت ایسی ہے جو کہ غیر اللہ سے ڈائریکٹ مانگتی ہے، وہ کہتی کہ آپ اس کا اختیار رکھتے ہیں، آپ اس کا اختیار رکھتے ہیں، کس طریقے سے یہ ممکن ہو سکتا ہے؟ قل من یرزقکم من السماوات والارض، آپ ان سے پوچھئے کہ زمین و آسمان کے اندر رزق تمہیں کون دیتا ہے، کون تمہیں رزق دیتا ہے؟ یہ کہیں گے سیقولون اللہ، یہ کہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے، فانا یؤفکون، تب کہاں یہ چلے جاتے ہیں، پھر بھی ان کو سمجھ میں نہیں آتا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ توحید یہ سب سے، اور توحید ہماری جان ہے، اور جماعت اہل حدیث کے اندر توحید کا بہت درس ہوتا ہے، اس پہ بہت زیادہ بیان کرنے کی ضرورت فی الحال نہیں ہے۔ ادب کا جو اہم ترین پہلو ہے وہ توحید ہے، اس کو ہمیشہ یاد رکھیے۔ زندگی میں ہر چیز سے انسان سمجھوتا کر سکتا ہے، لیکن توحید سے سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ ایک انسان اگر اللہ رب العالمین کی معرفت توحید کو چھوڑ کر کے کرنا چاہے گا، وہ کبھی بھی نہیں کر سکتا اللہ رب العالمین کی معرفت۔ جب آپ نے اللہ رب العالمین کو اللہ ہی نہیں سمجھا، اس کو معبود حقیقی ہی نہیں سمجھا، تو پھر کیا سمجھا؟
मैं एक मिसाल दूं आपको छोटी सी। एक इंसान है, उसकी बीवी है, हाँ। अब उसके बाद वो अपने काम पर चला गया, फिर उसके बाद क्या होता है कि वो अपने घर पर आता है, दो चार सामान देखता है उसकी बीवी के हाथ में नए नए कुछ सामान हैं। वो पूछता है, भाई कहाँ से आ गया तुम्हारे पास? तो वो कहती है कि मैंने अपने पड़ोस वाले जो अंकल हैं या पड़ोस में जो भाई रहते हैं, हमने उनसे मंगवा लिया। कहे को उनसे मंगवाई? हाँ, आप खाली नहीं रहते थे, आप बिज़ी रहते थे, इसलिए हमने उनसे मंगवा दिया। आप सिर्फ एक बात बताइए, आप मालदार हैं, आप फ़कीर हैं या नहीं हैं, ये सब छोड़ दीजिए, सिर्फ एक बात अपने दिल पर कलेजे पर हाथ रख करके बताइए कि आपके दिलो दिमाग पर कौन सा असर पड़ेगा, आप क्या करना चाहेंगे अपनी बीवी के साथ। जो ये कह रही है कि मैंने बगल वाले से, बाजू वाले घर से, किसी से भेज करके ये सामान मंगवा लिया, उससे कह दिया, वो हमारे लिए सामान ला करके मुझे दे दिया, आप उसके साथ कैसा बर्ताव करेंगे? आपको अपनी बीवी तक ये मंजूर नहीं कि वो गैर, यानी मेरे के गैर से वो एक सामान भी मंगवाए, एक सामान का भी मुतालबा करे, आपको अपनी बीवी से भी इसकी उम्मीद नहीं है। और एक अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये कैसे उम्मीद हो सकती है, वो कैसे ये बर्दाश्त कर सकता है कि मेरा बनाया हुआ मखलूक मेरे आगे ना सर झुका करके दूसरे के आगे सर झुकाए, उसको कैसे ये गवारा हो सकता है? ये क्या है, इसको कहते हैं राज, और आप इसे कह दीजिए कि इंसान का कॉपीराइट। ये कॉपीराइट है, इसमें ज़र्रा बराबर भी समझौते की गुंजाइश ही नहीं है। ये एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा चैप्टर है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद के साथ ज़र्रा बराबर भी समझौता करें। यही अदब है, इस अदब को हम देखें, इस पर ध्यान दें, हमारी तौहीद के साथ ज़र्रा बराबर भी खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। अगर तौहीद के साथ खिलवाड़ होगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें चीर देगा, फाड़ देगा और हमारी कोई भी फिक्र नहीं करेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़र्रा बराबर भी फिक्र नहीं करेगा अगर तौहीद हमारी ज़िंदगी से ख़त्म हो गई। एक अल्लाह को मानना, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, इस पर कायम रहना, ये बहुत बड़ा मसला है। जो इंसान इस पर कायम रह गया, जैसा कि वो सूरह फातिहा में पढ़ता है, हर रकात के अंदर पढ़ता है, उसी को अपनी अमली ज़िंदगी के अंदर बिल्कुल एकदम जम जाए उसके ऊपर, ज़र्रा बराबर भी इससे कोई समझौता ना करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो दूसरा अदब है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत, और अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत ऐसी होनी चाहिए कि मोहब्बत के अंदर भी ज़र्रा बराबर कोई शरीक नहीं होना चाहिए, मोहब्बत के अंदर भी ज़र्रा बराबर भी कोई शरीक नहीं होना चाहिए। कुरान के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा के अंदर एक आयत इरशाद फरमाई कि वमिन अन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के अलावा दूसरों को अपना माबूद बनाए हैं और उनसे ऐसी मोहब्बत करते हैं जैसी मोहब्बत अल्लाह तबारक व तआला से करनी चाहिए। इससे समझ में आता है मोहब्बत इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करना ये इबादत है, और मोहब्बत का ज़र्रा बराबर भी हिस्सा जो अल्लाह के लिए ख़ास है उसको उठाकर कहीं और ले जाकर के फिट करना, ये मोहब्बत में शिर्क करना है। वमिनन नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, ऐसी मोहब्बत करते हैं उससे जैसी अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करनी चाहिए। वल्लज़ीना आमनु, लेकिन ईमान वालों का हाल देखे क्या है, والذين آمنوا اشد حبا لله, ईमान वाले ऐसे हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने में शदीद तरीन हैं, मुतशद्दिद कह लीजिए अगर तो गलत ना होगा, बिल्कुल शदीद हैं, सख्त हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने में बिल्कुल सख्त हैं। उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा जैसी मोहब्बत अल्लाह से करनी चाहिए वैसी वो दुनिया में किसी से भी नहीं करते, किसी से भी नहीं करते। आज हमारी मोहब्बत का हाल देखिए, आज हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन को छोड़ करके सबसे मोहब्बत है, अल्लाह तबारक व तआला को छोड़ करके सबसे मोहब्बत है। मोहब्बत का अगर आपको नज़ारा देखना हो, नमाज का वक्त हो रहा हो और आप देखिए कितने लोगों को अल्लाह से मोहब्बत है, कितने लोग हय्या अलस्सलाह का जवाब दे रहे हैं। जवाब देने का मतलब ये नहीं कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कह दें, उसका जवाब देने का मतलब ये है कि चल करके जाएँ मस्जिद तक और उस पर जो है जवाब दें कि हाँ मैं हाज़िर हो गया, लब्बैक कोई कहने वाला हो, इससे आपको मोहब्बत का अंदाज़ा लग जाएगा। जुमा के दिन जितनी तादाद मुसलमानों की मस्जिद में होती है उससे कहीं ज़्यादा तादाद आपको जुमेरात के दिन दरगाह में मिल जाएगी, उससे कहीं ज़्यादा। जो मुसलमान जुमा को नमाज़ पढ़ने का भी एहतमाम नहीं करते हैं उन मुसलमानों को आप जुमेरात के दिन दरगाह या मज़ार पर आप पालेंगे, इतनी मोहब्बत है उनको। अगर आप एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत करें, एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात करें बार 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 बार, अल्लाह ये करता है, अल्लाह वो करता है, अल्लाह ऐसा अल्लाह वैसा, तो क्या होगा, जिन लोगों को अल्लाह के अलावा और लोगों से भी मोहब्बत है अल्लाह के जैसी,
अल्लाह के जैसे, ये पॉइंट याद रखिएगा, वरना मोहब्बत तो एक इंसान को दूसरे इंसान से करना चाहिए, मोहब्बत का कोई वो नहीं है, मोहब्बत तो सबसे एक दूसरे से करना है। जैसी मोहब्बत अल्लाह से करनी चाहिए वो यहाँ पर बात हो रही है, जैसी मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन से करनी चाहिए। कुरान में सूरह फुरकान, सूरह ज़ुमर के अंदर जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इशारत फरमाया है कि वइज़ा ज़िक्रल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिलआखिरा, जब एक अल्लाह वहदहु ला शरीक की आप बात करते हैं, एक अल्लाह वहदहु ला शरीक की आप बात करते हैं, इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिलआखिरा, तो जिसका दिल ईमान पर मुकम्मल नहीं है, पक्का नहीं है, आप देखेंगे कि उसका दिल जो है फट जाएगा, उसका चेहरा लटक जाएगा। क्या एक अल्लाह एक अल्लाह एक अल्लाह की बात कर, अल्लाह ऊपर आसमान से छप्पड़ फाड़ के गिरा देगा, कहते हैं नहीं बहुत सारे लोग, अल्लाह से मांगो अल्लाह से मांगो, अरे अल्लाह ताला ऊपर से छप्पड़ फाड़ करके गिरा देगा क्या? हम कब कहते हैं अल्लाह ताला जो है ऊपर से छप्पड़ फाड़ करके गिरा देगा, हमें वसाइल का इस्तेमाल करना है। लेकिन कहने का मतलब ये है कि करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, ये हमें यकीन और अकीदा रखना है। तो उनका दिल जो है फट जाता है, वह दहुश मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला यूमिनूना बिलआखिरा वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीना मिन दूनिही, और जैसे ही एक अल्लाह को छोड़कर दूसरों की बात होने लगती है, इज़ा हुम यस्तबशिरून, खुश हो जाते हैं। हाँ अब सही है, एक अल्लाह के साथ साथ ख्वाजा साहब की भी बात कर लीजिए, बड़े पीर साहब की भी बात कर लीजिए, और इसकी भी बात कर लीजिए, उसकी भी बात कर लीजिए, सब खुश हो जाएंगे, एकदम दिल उनका बाग बाग हो जाएगा, हाँ अब बात सही हुई है। लेकिन आप सिर्फ एक अल्लाह की बात कीजिए, कोई आदमी कहे ये देखिए बच्चा है मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता किया है, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अता किया है, लेकिन उसके बाद वही कोई बोले कि जो है तो मैं 7 साल तक अजमेर का मैंने चक्कर लगाया है, उसके बदले में ये बच्चा मुझे मिला है, अब देखिए उसके बाद कैसा रिएक्शन होता है। जो इंसान एक अल्लाह की बात सिर्फ कर रहा था उसका रिएक्शन देखिए, और जिसने ये कह दिया कि 7 बार मैं अजमेर शरीफ का चक्कर लगा करके आया हूँ तब जा करके मुझे ये बच्चा मिला है, उसके बाद रिएक्शन देखिए। वही हाल है बिल्कुल मुसलमानों का, हाल आज के वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से बिल्कुल बिल्कुल गैर हो चुका है, गैरों वाला हाल हो चुका है। हमें इसको बदलना है, ऐसी मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन से करनी है कि वैसी मोहब्बत हमें किसी से भी नहीं करनी है। कुल इन काना आबाउकुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी फहरिस्त गिनाई सूरह तौबा के अंदर और सबका जिक्र किया, कहा कि देखो कौन कौन मोहब्बत में शरीक कर सकते हैं, किस वजह से तुम मोहब्बत के मामले में भटक सकते हो, सुन लो। कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इख्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा, इतनी चीज़ों का जिक्र किया। क्या है इसका मतलब? कुल आप कहिए, इनकाना आबाउकुम, अगर तुम्हारे बाप, औ अबनाउकुम या फिर ये कि तुम्हारे बेटे, औ अज़वाजुकुम या ये कि तुम्हारी बीवियाँ, औ अशीरतुकुम या ये कि तुम्हारे कुंबे कबीले के रिश्तेदार के लोग, तुम्हारे दोस्त यार, औ अशीरतुकुम औ अमवाल इख्तरफ्तुमूहा या वो माल जिसको तुम लोगों ने खूब मेहनत से कमाया है, व तिजारतुन तख्शौना कसादहा और वो तिजारत जिसके मंद पड़ जाने का तुम्हें खौफ रहता है, तिजारत के मंद पड़ने का खौफ रहता है ना मुसलमानों को तो बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि उनके साथ साजिशें होती रहती हैं, तो वो तिजारत जिसके मंद पड़ जाने का तुम्हें खदशा रहता है, इतनी चीज़ों का जिक्र करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीली, अगर इतनी चीज़ें तुम्हें अल्लाह से भी ज़्यादा महबूब है, उसके रसूल से भी ज़्यादा महबूब है, और अल्लाह की राह में जिद्दोजहद करने, जिहाद करने या ज़रूरत पड़े तो क़िताल करने से भी ज़्यादा महबूब है, फतरबसू, तो ठहर जाओ, रुको रुको, मतलब हम तुम्हें बताएंगे अभी, तुम्हें समझ में आएगा। जैसे बच्चे को आदमी बोलता है ना 2 बार 3 बार समझाओ, रुक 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 बताते हैं अभी, तो क्या मतलब है रुको का? मतलब ये थोड़ी नहीं है कि रुक जाओ करो जो करना है, नहीं रुको, फतरबसू, रुको ठहरो, हत्ता अति अल्लाह भी अमरी, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व ताला अपने हुक्म को लाएगा, अपना फ़ैसला लाएगा, क़यामत बरपा करेगा, तुम्हें मौत आएगी, उसके बाद तुम देखना तुम्हारे साथ क्या होगा। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, और अल्लाह तबारक व ताला फासिक कौम को हरगिज़ हरगिज़ हिदायत नहीं देता। मोहब्बत ऐसी, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता हत्ता अकून अहब्बा इलैही मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन, ये नबी सौसम के बारे में ये हदीस आई है। नबी सौसम की मोहब्बत का जिक्र यहाँ मुख्तसर में कर दें कि अब अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात किससे मोहब्बत होनी चाहिए? अल्लाह तबारक व ताला के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होनी चाहिए, और ऐसी मोहब्बत होनी चाहिए
کہ اب نبی کے حکم کے مقابلے میں بھی ہمارے ماں باپ یا کسی کا کوئی مرتبہ نہیں ہونا چاہیے. ان کا مقام مرتبہ اپنی جگہ ہے, ہم اپنے ماں باپ کو وہ مقام دیں گے, اپنے دوستوں یاروں کو وہ مقام دیں گے, ہمیں ان کے مقام سے کوئی بھی گلہ شکوا نہیں ہے. لیکن جو مقام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے وہ مقام ہمارے لیے زیادہ اہم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بیان فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی انسان اس وقت تک کامل الایمان نہیں ہو سکتا, مکمل ایمان والا مکمل مسلمان نہیں ہو سکتا. کب تک نہیں ہو سکتا؟ جب تک کہ میں اس کے نزدیک, حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, میں اس کے نزدیک اس کے والد سے اور اسی طریقے سے اس کی اولاد سے اور تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں, تب تک وہ مکمل ایمان والا نہیں ہو سکتا. اگر اس کو نبی سے زیادہ محبت اپنے گھر والوں سے, نبی کے احکامات سے زیادہ محبت اسے اپنے گھر والوں سے, تو ایسی صورت میں جو ہے وہ کامل ایمان والا نہیں ہے, مکمل ایمان والا نہیں ہے. یہ بالکل واضح طور پر اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. تو محبت بھی ایک ہونی چاہیے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے ادب اور احترام میں ایک بات جو ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ بھی ہمارے تئیں فیصلہ کر دیا ہے ہم اس پر راضی ہوں. یوں کہا جائے کہ اللہ کی رضا پر ہم راضی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے بہتری کے لیے کبھی کبھی کوئی فیصلہ کرتا ہے. ہمارے ساتھ اگر کبھی کوئی برا ہو جائے, ہمیں بیماری گھیر لے, یا اسی طریقے سے کوئی مصیبت کوئی آزمائش آ جائے, اللہ رب العالمین سے ہم دعا یہی کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان چیزوں سے بچائے, ہمیں اس سے محفوظ رکھے, کیونکہ ہم لوگ اتنے کمزور لوگ ہیں کہ اس طرح کی پریشانیوں کو یا کوئی بھی پریشانی سہنے کی طاقت نہیں رکھتے, آزمائش کا سامنا کرنے کی ہم طاقت نہیں رکھتے. اللہ رب العالمین سے یہی دعا کرنی چاہیے. لیکن اس کے باوجود اگر آپ کا کام خراب ہو جائے یا آپ کا کام بگڑ جائے یا آپ کی مرضی کے مطابق کوئی کام نہ ہو, تو ایسی صورت میں ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پر راضی ہونا چاہیے. ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ساتھ یہ کیسے کر دیا, اللہ رب العالمین نے ہمارے ساتھ یہ کیسا کر دیا. اگر یہ کہنے کا حق ہم لوگوں کو ہوتا تو ایسی صورت میں سب سے زیادہ اس کے حقدار انبیاء اکرام تھے, سب سے زیادہ انبیاء اکرام اس کے حقدار تھے. کیونکہ اس دنیا کے اندر سب سے زیادہ پریشانی, سب سے زیادہ تکلیف اٹھانے کا اگر کام کسی نے کیا ہے تو وہ انبیاء اکرام کی جماعت نے کیا ہے. اور خود واضح طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ ان اشد البلاء الانبیاء, سب سے زیادہ جن کو آزمایا گیا, سب سے زیادہ جن کے اوپر پریشانیاں آئیں, سب سے زیادہ جن کے اوپر تکلیفیں آئیں, وہ انبیاء اکرام کی جماعت ہے. ہماری ایک اولاد اس دنیا سے جاتی ہے, آپ دیکھیے کتنا وویلا ہوتا ہے, کتنا پریشان ہم لوگ ہوتے ہیں. ایک اولاد دو اولاد چلی جائے, آپ سن کر کے یقین کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اندر ہی سات اولاد میں سے چھ اولاد اس دنیا سے چلی گئی. صرف حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حیات میں تھی, باقی چھ اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے. لڑکی اگر جاتی ہے تو لوگ کبھی کبھی کم غم زدہ ہوتے ہیں, غم زدہ تو ہوتے ہیں, لیکن لڑکا چلا جائے, آپ سن کر کے یقین کر سکتے ہیں, کریں چاہے نہ کریں یقین تو کرنا ہی پڑے گا کہ تین نرینہ اولاد تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور تینوں نرینہ اولاد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں چلی گئی. ابراہیم, عبداللہ اور قاسم, تینوں اولاد اس دنیا سے چلی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کے سامنے. وہ باپ کیسے برداشت کیا ہوگا جس کی چھ اولاد اس کی آنکھ کے سامنے جا رہی ہو, جس کی چھ اولاد کا جنازہ ایک باپ اٹھائے اپنے آنکھ کے سامنے. کبھی ہم سوچیں اس بارے میں, کبھی ہمارا ذہن اور گمان ادھر گیا کہ کتنا ان لوگوں نے تکلیف اٹھائی ہے. آپ ایک محلہ چھوڑ کر کے دوسرے محلہ جانا گوارا نہیں کریں گے. جس جگہ پر ہم پیدا ہوئے ہیں اس جگہ کو, اس گلی کو چھوڑ کر کے ہم دوسری گلی میں جانا گوارا نہیں کریں گے, اسی میں انڈس میں سڑ کر کے رہیں گے. دس کی جگہ بیس لوگ ہو گئے, بیس کی جگہ پچاس لوگ ہو گئے, لیکن اسی گھر میں پڑے رہیں گے. اتنا بھی ہمارا دل گوارا نہیں کرتا کہ ہم گھر چھوڑ کر, اتنی محبت ہوتی ہے. آپ سن سکتے ہیں, یقین کر سکتے ہیں کہ ایک نبی جس کو اللہ رب العالمین کا 100% سپورٹ تھا, وہ مکہ چھوڑ کر کے مدینہ جا رہا ہے. 100% جس کو سپورٹ ملا ہوا تھا اللہ رب العالمین کا, ایک زبان ہلنے کی دیر تھی, ایک زبان ہلنے کی دیر تھی. آپ یقین کر سکتے ہیں ایک نبی کے بارے میں کہ اس کو مکہ چھوڑ کر کے مدینہ جانا پڑ رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ وہ ساحر نہیں ہے, وہ جادوگر نہیں ہے, وہ جھوٹا نہیں ہے, وہ لڑکی باز اوباش نہیں ہے, وہ کسی کی لڑکی لے کر کے بھاگنے کا ارادہ نہیں کر رہا تھا. کس لیے؟ صرف لا الہ الا اللہ کو اس دنیا میں ثابت کرنے کے لیے. اس کے لیے اس کو اتنی بڑی بڑی تکلیف سہنی پڑی. آپ کبھی یقین کر سکتے ہیں کہ ایک نبی کو طائف کے میدان میں اتنا مارا جائے گا کہ اس کے جوتے کے اندر خون بہ جائے گا, خون بہتے بہتے بھر جائے گا, جم جائے گا, حتیٰ کہ یہاں تک کہ جبال کا فرشتہ یعنی ملک الجبال آئے اور آ کر کے وہ کہے کہ جو ہے تم جو کہو وہ ہم کر دیں, ان پتھروں کو جو جبال ہے جو یہاں پر پہاڑ ہے ان کو ہم دونوں کو ملا دیں اور ملا کر کے پوری بستی کو ہلاک کر دیں, ختم کر دیں, پیس دیں دونوں کے اندر. لیکن وہ نبی کہتا ہے اتنا مار کھانے کے بعد
इतना मार खाने के बाद, इतना खून बहने के बाद वो कहता है कि नहीं, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व ताला इनके असलाब में, इनकी नस्ल में ऐसे लोगों को पैदा करेगा जो ईमान वाले होंगे। कभी कोई यकीन कर सकता है? आप तो एक गाली भी बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते हैं। एक गाली, थप्पड़ तो बहुत दूर की बात है, एक गाली भी बर्दाश्त करने की हम ताकत नहीं रखते हैं। कैसे उन्होंने बर्दाश्त किया होगा, कितना उन्होंने बर्दाश्त किया होगा। ये इसको क्यों कहते हैं? कज़ा और कद्र पर राज़ी होना। इसीलिए कहा जाता है कज़ा कद्र पर राज़ी होना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे मुकद्दर में जो चीज़ें लिख दी हैं उस पर राज़ी होना, ये ईमान में से है। अगर इंसान का अपनी कज़ा और कद्र पर ईमान नहीं है तो वो ईमान से खारिज है। इसको ईमान के अरकान में एक रुकन का दर्जा हासिल है, कज़ा और कद्र पर ईमान रखना। बोलते ही नहीं बोलते हैं बिकद्र ही व खैर ही व शर ही, हाँ, अपने कद्र पर ईमान रखना। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कज़ा कद्र कर दी, चाहे वो शर हो चाहे वो खैर हो, अच्छी कज़ा हो चाहे बुरी कज़ा हो, हमारे लिए अच्छा हो, सब कुछ पर हम ईमान रखते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो कहने का मतलब ये है कि उस पर राज़ी होना। कितनी बड़ी बड़ी मुसीबतें परेशानियाँ अम्बिया इकराम पर आई, हम उसका ज़र्रा बराबर इतराक भी नहीं कर सकते हैं, उसको समझ भी नहीं सकते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कितने वाक़यात अभी गुजरे होंगे, इतने वाक़यात जो आपने सुने हैं, कभी इसके रूह में गए, कभी सोचा भी, गौर किया भी कि ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी और रसूल बनाया था, 100% जिनका सपोर्ट था, अल्लाह रब्बुल आलमीन का सपोर्ट था। ये लोग दर दर की ठोकर खाए हैं, कभी यहाँ छोड़ करके वहाँ जा रहे हैं, कभी वहाँ छोड़ करके वहाँ जा रहे हैं, कभी औलाद की कुर्बानी मांगी जा रही है, कभी बीवी को छोड़ने की कुर्बानी मांगी जा रही है, कभी कुछ किया जा रहा है, कभी कुछ किया जा रहा है, कभी कोई परेशानी, कभी कोई परेशानी। हम कभी इसके अंदर गए, हम तो ज़र्रा, एक गर्मी हमसे बर्दाश्त नहीं होती, अल्लाह अकबर, एक गर्मी हमसे बर्दाश्त नहीं होती है। हम किधर की बात कर रहे हैं? अभी मस्जिद में एसी लगाना हो तो देखिए, लग रही है ना, तकरीबन हर मस्जिदों में एसी लग चुकी है, लग रही है, गर्मी बर्दाश्त नहीं है, गर्मी बर्दाश्त नहीं है हम लोगों को। हम सोचने वाली बात है, एक इमाम को 4,000-5,000 तनख्वाह देने में मर रहे हैं। ये ज़िम्मेदारान जमात हों या ज़िम्मेदारान मसाजिद हों, मदारिस हों, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबके साथ खैर का मामला, मैं किसी की बुराई करने यहाँ नहीं बैठा। अल्लाह तबारक व तआला से हम यही दुआ करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे जो भी साहिब उमूर हैं, जिनके हाथ में हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, मुसलमानों के तमाम उमूर की जिनके हाथ में ज़िम्मेदारियाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें सेहत आफ़ियत के साथ रखे, उन्हें खैर व आफ़ियत के साथ रखे, और अच्छी तौफीक दे कि वो कौम के लिए और खैर व फलाह के लिए बेहतर से बेहतर काम करें। लेकिन सोचने वाली बात है कि एसी की डिमांड होती है, 2-2-3-3 लाख रुपया खर्च करके लोग एसी लगा दे रहे हैं, 500 रुपया इमाम की तनख्वाह बढ़ाने के लिए ये मर रहे हैं। जो कौम को चला रहा है, जो कौम को चला रहा है, जो पूरे पूरे खित्ते को संभाले हुए है, जो लोगों को जिनाकारी से बचा रहा है, सूदखोरी से बचा रहा है, हरामखोरी से बचा रहा है, जो लोगों को दर्स दे रहा है, तदरीस दे रहा है, लोगों को नमाज पढ़ा रहा है, किरत सुना रहा है, अजान की आवाज़ सुना रहा है, उसकी 500 रुपया तनख्वाह बढ़ाने में मर रहे हैं पूरे कौम। आप सोचिए ज़रा, खून के आंसू, वो सब सिर्फ कहने की बात है, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला, मुझे मालूम है। कितना भी बयान करते जाओ, लिखते जाओ और उसको मशहूर करते जाओ, इश्तहार फैलाते जाओ, और व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर सब पे लोग पढ़ते हैं, लेकिन इतनी सी भी फ़र्क पड़ने वाली नहीं है, वो तो मुझे मालूम है। लेकिन बयान करने में क्या जाता है? आप ज़रा सोचिए, एक इमाम की 5,000 रुपये तनख्वाह, 6,000 रुपये तनख्वाह, वो अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारेगा? उसके बाद कहते हो कि पढ़ पढ़ के लोग कहाँ जा रहे हैं, पढ़ पढ़ के लोग कहाँ जा रहे हैं, इतने फारिग हो रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? अरे कहाँ जा रहे हैं, पैसा कमाने जा रहे हैं, और क्या करने जा रहे हैं? तुम पैसा कमाओ तो बुरा है नहीं है, अच्छा है, अपने घर को महल बना दो, अच्छा है। और वो बेचारा 2,000-4,000 ज़्यादा कमाने के लिए कि अपने बीवी बच्चे का सही से पेट पाल सके, घर महल बनाना दूर की बात है, पेट कम से कम पाल सके ताकि उसके हाथ ना फैलाना पड़े लोगों के सामने, कोई बीमारी हमारी आ जाए तो वो जा करके दर दर का मोहताज ना बने, इसके लिए अगर वो 2-4,000 ज़्यादा कमाने के लिए निकल जा रहा है इधर उधर, तो बहुत लालची हैं, बहुत हरीस हैं, बहुत हरीस हैं, बहुत लालची हैं, एक एक पैसे के लिए मर रहे हैं इमाम लोग, आलिम लोग। कभी जा करके उनकी ज़िंदगी को खंगालिए, देखिए, इस ये मौजू नहीं है, लेकिन आप ज़रा सोचिए, गौर कीजिए। हम लोगों को समझने की ज़रूरत है, ये जो इन्नमल उलमा वरसतुल अंबिया, ये सब बयान करने के लिए खाली नहीं है, अंबिया इकराम का वारिस करार दिया गया है, उलमा इकराम को वारिस करार दिया गया है। ये बच्चे है जो जुमा पढ़ाने के लिए इधर उधर जाते हैं, आपको मालूम उनको कितना पैसा मिलता है? किराया तक नहीं मिलता होगा, ऐसे ऐसे लोग हैं। कहाँ है हमारा फंड? क्या हम कर रहे हैं? खाली तामीर काम, अल्लाह ताला ये पूछे, मार्बल लगाए नहीं मस्जिद में, टाइल्स लगाए नहीं मस्जिद में, अल्लाह ताला ये पूछेगा? हाँ, मैं अपने ज़िम्मेदारों पर 100% भरोसा करता हूँ,
और मैं हमेशा उनके लिए दुआए खैर करूँगा, लेकिन उन्हें सोचना चाहिए, उन्हें गौर करना चाहिए। वो बड़े बड़े काम कर, अभी जलसे का नाम आएगा तो 2-2 लाख 4-4 लाख रुपए इकट्ठा हो जाएगा जलसे के लिए। आप सोचिए मैं गलत बोल रहा हूँ, 10-10 लाख रुपए इकट्ठा होता है कि नहीं एक जलसे के लिए? एक एक आलिम को बुला करके बाहर से 60-60 हज़ार रुपया देने के लिए आवाम तैयार हो जाती है। 50-50 हज़ार रुपया प्लस फ्लाइट का टिकट अप डाउन, ये कौम तैयार हो जा रही है। और जो इसको रोज संभाल रहा है, जो इसको रोज देख रहा है, उसकी 500 रुपया तनख्वाह बढ़ाने के लिए लोग मर रहे हैं। आप सोचिए, गौर कीजिए, कहाँ हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कहाँ हमारी कौम जा रही है। ये रहेंगे तो ही रोशनी होगी, ये चले जाएंगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, पूरी कौम तबाह हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। इसलिए इनको स्टेबलाइज करना ज़रूरी है, सऊदी के अंदर देखिए या अरब ममालिक के अंदर देखिए। और हमसे ये मुतालबा है, पूरी कौम से ये मुतालबा है कि ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए। और उलमा का हाल देखिए, सोचने वाली है। वो ज़िंदगी भर पढ़ने के दौरान जब तक तालीम हासिल करते रहें तब तक तो परेशानी की ज़िंदगी गुजारें, अब तो कम से कम उनको सही कर दो। अब वो मैदान अमल में आ गए हैं, कम से कम अब तो उनको सही, उनका हक अदा कर दो। इस पर बहुत ज़्यादा लोग बताते हैं कि जुमा पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए हम लोग जाते हैं, बहुत सारे लोग बताते हैं एक गिलास पानी पिलाने के लिए भी महंगे होते हैं लोग। एक गिलास पानी, एक आदमी धूप में जल करके मर करके, अपने इलाके से निकल करके ज़रा देखिए ना। हम तो अपने घर से निकलते हैं, मस्जिद के अंदर घुस गए, मौली साहब नमाज़ पढ़ाएं, चले गए अपने घर, हमें क्या मालूम उसकी तकलीफ़। अपने घर से निकल करके धूप में जल करके मर करके 2-4 घंटा खुतबे की तैयारी हो, इतना दूर 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर, कोई कोई ज़्यादा उससे भी ज़्यादा जाता है, जा करके वो आधा घंटा चीख रहा है, चिल्ला रहा है, गला फाड़ रहा है। उसके बाद हमारी कौम की ये हालत है कि 5 रुपये का बिस्कुट भी उसके सामने हम पेश ना कर सकें, 5 रुपये का बिस्किट भी हम उसके सामने पेश ना कर सकें। आप बताइए कितने शर्म की बात है कि नहीं है? है ऐसा, ऐसा नहीं कि मैं ऐसे ही एक दो जगह की बात बता रहा हूँ, आम तौर पे यही है, आम तौर पे उमूमी हाल यही है। कहीं कहीं है इक्को दुक्का, कहीं कुछ मिल जाएगा आपको तो अलग बात है, कहीं दावत भी मिल जाती है वो अलग बात है, लेकिन हमें इसको समझने, ये मोहब्बत है, अल्लाह से मोहब्बत में ये सब चीज़ें भी शामिल हैं, ये सब चीज़ें भी दाखिल हैं। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत में हम सच्चे पक्के हैं, उलमा का ख्याल रखिए, जब इनका आप ख्याल रखेंगे कौम चलेगी बेहतर तरीके से चलेगी। इनका ख्याल नहीं रखें, इसी लष्टम पष्टम फष्टम जैसे चल रहा है सब चलता रहेगा। बहरहाल कहने का मतलब ये है कि मोहब्बत करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करें, उसके रसूल से मोहब्बत करें, उसके रसूल से मोहब्बत में किसी को हम आड़े ना आने दें। बहरहाल लगता है तिजारत से ये बात आगे बढ़ गई थी, वह तिजारत उन तकशों ना कसादहा, ये तिजारत, ये सब चीज़ें अगर तुम्हें ज़्यादा महबूब है अल्लाह उसके रसूल से और इतनी चीज़ों से, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़रूर तुम्हारे साथ फ़ैसला करेगा। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत में एक चीज़ और जो शामिल है वो ये खशियत, खशियत रगबत और रहबत, खशियत रगबत और रहबत, अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ रखना। अल्लाह तबारक व ताला की अगर हम नाफरमानी करेंगे तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व ताला हमारे ऊपर अजाब नाजिल करेगा, अगर अल्लाह तबारक व ताला की फरमाबरदारी करेंगे अल्लाह तबारक व ताला हमसे खुश होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते रहना, उससे उम्मीद रखना, उससे नाउम्मीदी नहीं करना, ये सब अदब और एहतराम में शामिल है। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने अंबिया इकराम का जिक्र किया सूरह अंबिया के अंदर, और अंबिया इकराम का जिक्र करने के बाद आगे जा करके एक आयत फरमाई कि वयदउनना रगबा व रहबा इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात। ये वो लोग थे, यानी ये वो अंबिया इकराम की जमात है जो इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, खैर के काम में, नेकी के काम में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेते थे। वयदउनना रगबा व रहबा, और हमें पुकारते थे रगबत, रगबत के साथ और रहबत के साथ, हमसे उम्मीद भी बांधे रहते थे और हमसे डरते भी थे। उम्मीद बांध करके अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारना, ए अल्लाह तू पूरा करेगा, मुझे यकीन है तू पूरा करेगा, मेरी दुआ को तू ज़रूर कबूल करेगा, मैं इतना सा भी ये नहीं सोचता कि तू मेरी दुआ को कबूल नहीं करेगा, मुझे तेरे ऊपर पूरा ईमान है इस रगबत के साथ। और रहबत क्या है, डर क्या है, अल्लाह तबारक व ताला मैं तुझसे डरता हूँ, मैं तेरा खौफ रखता हूँ, और तुझसे डर करके मैं तेरी नाफरमानी से बच करके तेरी फरमाबरदारी को करके मैं तुझसे ये सवाल कर रहा हूँ। मैं डरता हूँ कि कहीं मैं शिर्क ना कर लूँ, मैं डरता हूँ कहीं तेरे अलावा किसी और के आगे हाथ ना फैलाऊँ। अल्लाह मुझे ये डर है, मुझे ये खौफ है, इन डर और खौफ को सामने रख करके अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं तुझसे मांग रहा हूँ, तुझसे सवाल कर रहा हूँ। तो रगबत रखना चाहिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से, डर रखना चाहिए, खौफ रखना चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला के अदब और एहतराम में एक चीज़ और है, वो क्या है,
अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमें शुक्र अदा करना चाहिए, किसी भी हाल में रहें शुक्र करना चाहिए। फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, तुम लोग मेरा जिक्र करो मैं तुम लोगों का जिक्र करूँगा, तुम मुझे याद करो मैं तुम लोगों को याद करूँगा। वश्कुरूली वला तकफुरून, मेरा शुक्र अदा करो मेरे साथ कुफ्र ना करो। लइन शकर तुम लाजीद, कितनी मशहूर आयत है सूरह इब्राहिम की, लइन शकर तुम लाजीदन्नकुम, शुक्र करोगे हम तुम्हें देते रहेंगे देते रहेंगे देते रहेंगे। वला इन कफर तुम, और अगर कुफ्र करोगे ना शुक्री करोगे, इन अज़ाबी लशदीद, मेरा अज़ाब बहुत सख्त है। शुक्र करने से अल्लाह तबारक व ताला खुश होता है। आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का शिकवा शिकायत करते रहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन को कितना बुरा लगे। दुनिया वालों की आप शिकवा कीजिए, दुनिया वालों की आप शिकायत करते रहिए, और पता चल जाएगा फ़लाँ आदमी ने मेरी शिकायत फ़लाँ के सामने की है, ऐसी सूरत में कितनी बड़ी बड़ी दुश्मनी पैदा हो जाती है। भाई तुम्हें कहना है मुझसे कहो, तुम मुझसे क्यों कह रहे हो, उससे क्यों कह रहे हो, लोग बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं। उसी तरीके से अगर हमें कोई चीज़ नागवार गुजर रही है, हमारी ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं चल रहा है या कुछ खराबी चल रही है, हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी दुआओं को करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम कहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन खुश होगा कि बंदे के अंदर कितनी भी तकलीफ़ आई लेकिन उस तकलीफ़ को उसने किसी से बयान नहीं किया, किसी से बयान नहीं किया, बयान किया तो मुझसे बयान किया। कितनी बेहतरीन वो दुआ है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे तहज्जुद वगैरह के मौके पर, अल्लाहुम्मा लका अस्लमना व बिका आमन्ना व अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैका हाकमना व इलैका खासमना। ऐ अल्लाह झगड़ा भी हम तुझी से करते हैं, व इलैक खासमना, खुसूम से बनाए, खुसूम के माने होता है झगड़ा करना तकरार करना, व इलैक खासमना, ऐ अल्लाह ऐ मेरे परवरदिगार ऐ मेरे रब हम झगड़ा भी तुझी से करते हैं, हमें ये परेशानी है इसकी शिकायत और इसका शिकवा भी हम ऐ अल्लाह तुझसे कर रहे हैं, तुझी से झगड़ रहे हैं, अल्लाह मेरे साथ ऐसा मत कर, अल्लाह मेरी इस परेशानी को दूर कर दे, अल्लाह तबारक व तआला मुझे ये अता फरमा दे। हम व इलैक खासमना, इतना कहने के बाद फिर क्या कहते हैं, फ़ग़फ़िर लना मा क़द्दमना वमा असरना, लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन जो भी गुनाह हमने ऐलानिया तौर पे किए हैं या छुपा छुपा करके किए हैं, अल्लाह तबारक व तआला तू उसे माफ़ फरमा दे। वमा असरना वमा आलन्ना वमा अंत आलमु बिही मिन्ना, और उन गुनाहों को भी माफ़ कर दे जिसे तू ही जानता है, शायद मैं भी भूल गया, शायद मैं भी भूल गया, गुनाह करके इतना ज़माना हो गया, शायद मैं भी भूल गया, तुझे याद है अल्लाह, उसको भी माफ़ कर दे। ये दुआ हमें क्या सिखा रही है कि अपने इल्तिजा को और इसी तरीके से अपनी शिकायतों को भी हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से ही करना चाहिए, यही शुक्र है। शिकायत से बचना शुक्र है, शिकायत से बचना शुक्र है। शुक्र का मतलब नहीं अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, नहीं, बस यही शुक्र नहीं है, शिकायत से बचना शुक्र है। इंसान अगर शिकायत से बच गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की शिकायत करने से बच गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन को मैं ही मिला था परेशान करने के लिए, अल्लाह तबारक व ताला को मैं ही मिला था ऐसा करने के लिए, जब अल्लाह तबारक व ताला से हम शुक्र का मुजाहरा करेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन चुटकी बजा करके ऐसे ऐसे रास्ते निकालेगा, ऐसे ऐसे रास्ते निकालेगा कि आपको एहसास भी नहीं होगा। बहरहाल शुक्र करना, ये सब चीज़ें हैं और भी दीगर चीज़ें हैं, तकरीबन वक्त भी ज़्यादा हो गया है। कहने का मतलब ये है कि हमें अल्लाह तबारक व ताला के अदब एहतराम को समझने की ज़रूरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत कर लेना ही, सर झुका लेना ही काफ़ी नहीं है, हमें नमाज पढ़ लेना ही काफ़ी नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी ज़िंदगी में वाजिबी तौर पे और लिखे हुए यानी मकतूब है, लिखा हुआ है, फ़र्ज़ की हैसियत से दाखिल है, हमें उसको भी देखना चाहिए। हम अगर ये सोचते हैं कि सजदा करके हमने अल्लाह का अदब कर लिया, अल्लाह का हमने एहतराम कर लिया, नहीं, हमें एहतराम और अदब का बहुत बड़ा सबक मिला है कुरान और हदीस के ज़रिए से, हमें उसको समझने की ज़रूरत है। सब कुछ मिला जुला करके लुब्बे लुबाब के तौर पर आप ये कह सकते हैं कि हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के जैसा उसके बराबर किसी को भी नहीं समझना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जितने भी मामलात होते हैं, जितनी भी चीज़ें होती हैं, सब में अल्लाह तबारक व ताला अकेला है, मुनफरिद है, उसका किसी भी मामले में कोई भी शरीक नहीं है। हम कहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में कोई शरीक नहीं है, तो इबादत के साथ साथ और जो चीज़ें मैंने आपके सामने अभी बयान की है या इसके अलावा और भी चीज़ें हो सकती हैं इस मामले में, जो किताबें मौजूद हैं उसका मुताला कीजिए तो आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी। उन तमाम चीज़ों में हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का अदब और एहतराम करें, हम उसको अपना वहदहू ला शरीक माने, हम उसको खुदा माने, हम उसको अल्लाह माने, हम उसको माबूदे बरहक माने, उसके आगे सजदा करने वाले हम बने, उसी के आगे शुक्र करने वाले हम बने, हम उसी से रोने वाले बने, उसी से गिड़गिड़ाने वाले बने, उसी से मांगें, उसी से शिकायत करें
और उसी से तौफीक मांगे कि अल्लाह तबारक व तआला तू मुझे मरते दम तक इस तौफीक में रख कि मैं तेरा अदब करता रहूं, तेरा एहतराम करता रहूं और जैसा तू है वैसा मैं तुझे समझता रहूं। जब ये करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौफीक अता फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला से आखिरी में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तू हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को एक करे, हम तमाम लोगों को नेक कर दे, हम तमाम लोगों को जब तक इस दुनिया में ज़िंदा रख इस्लाम पर ज़िंदा रख। हमारी वफ़ात आए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन खात्मा बिल खैर फरमा। कलमे शहादतें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे वफ़ात अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोग बहुत कमज़ोर हैं, बहुत ही कमज़ोर हैं, बहुत ज़ईफ़ हैं ईमान के एतबार से, अमल के एतबार से और इसी तरीके से शैतान से बचने के एतबार से, माल दौलत के एतबार से, इसी तरीके से इज़्ज़त और अपने वक़ार के एतबार से, हर हर एतबार से अल्लाह रब्बुल आलमीन हम बहुत कमज़ोर हैं। तो हमें क़ुव्वत और ताकत अता फ़रमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उम्मत मुस्लिमा को उनका खोया हुआ वक़ार अता फ़रमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उम्मत मुस्लिमा को इज़्ज़त और शर्फ़ की ज़िंदगी जीने की तौफ़ीक अता फ़रमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी तमाम किस्म की परेशानियों को दूर फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला मुसलमान इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जिस दौर से गुजर रहे हैं ऐसा दौर उनके ऊपर कभी नहीं आया। अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों के हालात को संवार दे, मुसलमानों के हालात को बेहतर से बेहतर बना दे। अल्लाह तबारक व तआला बेशुमार मुसलमान ऐसे हैं दुनिया के अंदर जिनको रहने के लिए छत नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला तो उन्हें छत अता फ़रमा दे, तो उन्हें रहने के लिए बेहतर से बेहतर ठिकाना अता फ़रमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन बेशुमार मुसलमान हैं जो भूख और प्यास से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनको खाने के लिए नसीब नहीं है, जिनको साफ़ पानी नसीब नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो उनका मालिक है, तो उनका खालिक है। अल्लाह तबारक व तआला हम तुझी से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तो उनके हालात को बेहतर से बेहतर बना दे। अल्लाह तबारक व तआला मुसलमान इस वक्त हर किस्म की परेशानियों में जकड़े हुए हैं। मुसलमान आज अपने ना माल दौलत से अपने आप को बचा पा रहे हैं, ना अपनी इज़्ज़त को संवार पा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हर तरफ मारे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनकी पूरी इज़्ज़त और नामोस दांव पर लगी हुई है। अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुसलमानों की इज़्ज़त की हिफाजत फरमा, तमाम मुसलमानों के नामोस की हिफाजत फरमा। हम तमाम मुसलमानों के इज़्ज़त, आबरू, माल दौलत, ईमान और इस्लाम तमाम की तमाम चीज़ों की हिफाजत फरमा। अल्लाह तबारक व तआला जो मुसलमान बीमारी में मुब्तला है तो अपने रहम करम से उनकी बीमारी को दूर फरमा दे, उनको कामिल शिफा अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला जो लोग कर्ज़ में मुब्तला हैं तो अपने रहम करम से उनके कर्ज़ को दूर फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला जिन लोगों को औलाद नहीं हो रही है, औलाद के लिए तरस रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला तू उनकी परेशानियों को समझता है, तू उनकी परेशानियों को दूर फरमा के उन्हें बेहतरीन और नेक सालेह औलाद अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को इस दुनिया से जाने के बाद जन्नतुल फिरदौस में दाखिल अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को मरने के बाद जहन्नम से बचा ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को जहन्नम की आग से बचा ले। अल्लाह तबारक व तआला पूरी सलात पर चलना हमारे लिए आसान बना दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन वो नूर जिसका तूने वादा किया है मुसलमानों के साथ, वो नूर हमें अता फरमा जिस नूर के जरिए से हम पुल सिरात को आसानी के साथ पार कर सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा हिसाब किताब आसान फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला हमें लोगों को बगैर हिसाब किताब के जन्नतुल फिरदौस में दाखिल अता फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दे, जो भी गुनाह हमारे हैं छोटे बड़े छुपे हुए अलानिया तौर पे, जैसे भी हमने गुनाह किए हैं अल्लाह तबारक व तआला तू माफ़ करने वाला है, तू गफ़ूर रहीम है। हम तेरे आगे अपने गुनाहों को पेश कर रहे हैं, हम इकरार करते हैं, एतराफ़ करते हैं कि हम गुनहगार हैं, सहाकार हैं, ख़ताकार हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन तू अपने रहम करम से हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला जब तक हमें इस दुनिया में ज़िंदा रख इस्लाम पर ज़िंदा रख और हमारी वफ़ात का वक्त आए तो हमारा खात्मा बिल खैर फरमा। हमारी इन दुआओं को अल्लाह रब्बुल आलमीन तू अपने असमाए हुस्ना से और हमारे नेक आमाल के वसीले से शर्फ़ कबूलियत अता फरमा। अक़ुलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीना मिन कुल्ली ज़म्बिन फ़स्तग़फिरूह इन्नहु वल गफ़ूरुर रहीम। वआखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।